एक कहानी एक चिड़िया की है जो बहुत ही शांत और होशियार होती है। रामनगर एक प्यारा सा गांव है। चारों तरफ हरियाली और खुशहाली है। इस गांव में एक दूसरे की लोग कभी मदद नहीं करते हैं, अपना अपना देखते थे। गांव के सभी लोग मतलबी रहते हैं। वही गांव के बाहर एक बगिए में एक साधु रहते थे। वह रोज राम नाम का पाठ किया करते थे। एक चिड़िया रोज उनके पास पाठ सुनने जाती है। वह पूरा दिन उस साधु के पास रहती है और उनका पाठ सुनती रहती है। उसको पाठ सुनने में आनंद आता है। अचानक गांव में आग लग जाती है। सभी लोग अपने घरों से बाहर निकल आते हैं। कोई भी उस आग को बुझाने नहीं जाता है। सब एक दूसरे का देख रहे हैं। चिड़िया गांव में आई और उस आग को बुझाने का उपाय कर रही थी। वह पास के तालाब से अपने चोए में पानी लाकर आग पर डालने लगी। जब गांव वाले उसको देखे तो हंसने लगे और कहने लगे, भला ये नन्ही चिड़िया आग कैसे बुझा पाएगी। लेकिन वह चिड़िया लगातार प्रयास करती, बार बार वह पानी डालती रहती। सभी गांव वालों का घर जल रहा था। सब लोग आग बुझाने के बजाय उस नन्ही चिड़िया को देख रहे हैं। नन्ही चिड़िया ने प्रयास करना नहीं छोड़ा। फिर गांव वाले भी पानी लाकर डालने लगे। सब लोगों उस नन्ही सी चिड़िया की तरफ बार बार प्रयास करने लगे। काफी मेहनत के बाद सभी गांव वालों ने उस आग को बुझा दिए और सब खुशी से नाचने लगे। उस दिन सब लोग उस नन्ही सी चिड़िया के वजह से मिलकर रहने से सबक सीख गए थे। बगिए में बैठकर एक कौवा पे सब कुछ देख रहा था। वह नन्ही सी चिड़िया काफी थक चुकी थी और पेड़ के नीचे आकर बैठ गई। तभी कौवा उस चिड़िया के पास आया और बोला कि तुम्हारी पानी डालने से तो कुछ होता ही नहीं, फिर तुम क्यों अपना मेहनत बेकार की। चिड़िया बोली, मेरे पानी डालने से चाहे कुछ हुआ या ना हुआ, पर मुझे गर्व है कि मैंने उस गांव वालों की तरफ दूर से तमाशा तो नहीं देखा। और जब भी गांव में आग बुझाने को बात होगी, मेरा नाम सबसे पहले आएगी। कोई चिड़िया की वजह से गांव में आग बुझी थी। ये सब बात सुनकर कौवे की आंख में आंसू आ गए और वह चिड़िया से बोला, मेरी नन्ही सी चिड़िया बहन, आप तो सचमुच महान और समझदार हो। आपकी बात सुनकर मैंने भी अपनी गलती का एहसास हो गया। हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सबको वीडियो अच्छी लगा हो। हमारे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी कहानियाँ वीडियो बनाता रहूँ।